अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। सो दोस्तों, अपने सेटअप पे मैं अभी आया हूँ और ये घर से मैं कुछ चूज़े लेके आया हूँ जो कि मैंने घर में रखे हुए थे। इनक्यूबेटर से निकले थे तकरीबन 2 हफ़्ते पहले, और मैं इनको सेटअप पे नहीं था लेके आया क्योंकि तब मौसम भी ठंडा था और ये चूज़े भी छोटे थे, तो इसलिए मैं नहीं था लेके आया। तो अब मौसम भी ठीक हो गया, ना गर्म है ना ठंडा है, तो इसलिए मैं इनको सेटअप पे ले आया हूँ। और कुछ ये बड़े भी हो गए हैं, तो तकरीबन 2 हफ़्ते के ये चूज़े हैं, 7 से 8 चूज़े हैं। तो इनको इसलिए मैं आज अपने सेटअप पे ले आया हूँ। तो अब मैं अंदर सेटअप के अंदर जाता हूँ और देखता हूँ इनको कहाँ पे एडजस्ट करना है। अभी फ़िलहाल मैंने इनको यहाँ पे रखा है क्योंकि सेटअप पे बहुत ज़्यादा गंद हुआ पड़ा है। तो पहले मैं सेटअप की सफाई करूँगा और फिर देखूँगा कि इन चूज़ों को कहाँ पे एडजस्ट करना है। इस बड़े वाले केज में ही रख दूँगा क्योंकि इस बड़े वाले केज में ऊपर वाले पोर्शन में जो बड़े चूज़े थे उन सब को मैंने बाहर निकाल दिया है, क्योंकि ये बड़े हो रहे हैं और केज ये भी इनके लिए छोटा पड़ रहा था। तो मैंने इनको बाहर निकाल दिया और बाहर सब माशाल्लाह बिल्कुल एक्टिव हैं और हेल्दी हैं और अच्छी तरह से खा पी भी रहे हैं। तो पहले मैं अपने सेटअप की सफाई करता हूँ, फिर इन ये वाले चूज़ों को इस वाले केज में शिफ्ट करता हूँ और फिर इन सबको दाना वगैरह डालूँगा। उससे पहले मैं इधर देख लूँ कि मुर्गियों ने कितने अंडे दिए हैं। माशाल्लाह 2 अंडे आज मुर्गियों ने दिए हैं जो कि मैं पकड़ लेता हूँ, और बहुत ज़्यादा गंद हुआ पड़ा है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने सेटअप की सफाई कर लूँ, फिर इन चूज़ों को एडजस्ट करूँगा, फिर इन सबको दाना वगैरह डालूँगा। दोस्तों, ये जो कॉकटेल ने अंडे दिए हुए थे, कल वीडियो में जो आपको मैंने दिखाया था, 2 अंडे पड़े हुए थे। एक अंडा यहाँ पे नहीं है इस वाले पेयर ने, और एक अंडा पड़ा हुआ है जो कि ये भी अंडा मुझे ख़राब लग रहा है। मुझे नहीं पता अभी इन्होंने क्यों ये अंडा ख़राब किया है। एक अंडा ही नहीं नज़र आ रहा, वो पता नहीं अब कहाँ पे गया। और ये जो अंडा पड़ा हुआ है ये भी ख़राब ही पड़ा हुआ है, तो इसको मैं बाहर फेंक दूँगा। और इसके अलावा इस लव बर्ड के पेयर का भी जो मैंने बॉक्स बंद किया हुआ है, ये भी कल या परसों तक इसका भी बॉक्स मैं खोल दूंगा और इसमें नेस्टिंग मटेरियल रख दूंगा, और फिर ये भी इंशाल्लाह अंडे वगैरह देंगे और इनके भी बच्चे आएंगे। और उसके अलावा दोस्तों, ये आप कूलर देख सकते हैं। इस कूलर को भी मैंने चलाया नहीं है क्योंकि अभी मौसम नहीं आया, अभी इतना मौसम गर्म नहीं है। तो जैसे ही मौसम गर्म आएगा मैं इस कूलर को भी चला दूंगा। दोस्तों, ये जो बाहर चूज़े मैंने छोड़े हुए हैं ये सफाई करते हुए बहुत ज़्यादा तंग कर रहे हैं। तो सबसे पहले इन चूज़ों को मैं पकड़ के इस वाले केज में शिफ्ट करूँगा और फिर सफाई करूँगा। सब चूज़ों को मैंने एक एक पकड़ के अंदर बंद कर दिया, और ये वाला लास्ट चूज़ा इसको भी मैं अंदर बंद कर देता हूँ। टोटल 14 चूज़े ऊपर हैं और तकरीबन 12-13 चूज़े इस नीचे वाले पोर्शन में हैं, और ये वाले हैं 1 2 3 4 5 6 ये हैं। अभी जस्ट मैं सफाई करने ही लगा था कि लाइट भी अचानक चली गई। और दूसरी बात यह कि ये मुर्गियां भी मुझे सफाई करते हुए बहुत ज़्यादा तंग कर रही हैं। तो पहले तो मैंने सोचा कि इन मुर्गियों को मैं बाहर निकाल दूं, तो फिर मैं इनको बाहर निकाल तो दूं, लेकिन बाद में फिर अंदर करते हुए बहुत ज़्यादा मुझे मुश्किल होगी क्योंकि ये इतनी आसानी से अंदर नहीं आएंगी। तो अब मुझे इस तरह अंधेरे में ही सफाई करनी पड़ेगी। दोस्तों, लाइट बंद हुई है और एक हाथ से सफाई करना, दूसरे हाथ से कैमरा पकड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। तो सबसे पहले मैं सफाई यहाँ की कर लूँ, तो फिर आपसे मिलता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, सेटअप की सफाई हो चुकी है और अल्हम्दुलिल्लाह लाइट भी आ गई है। और उसके अलावा ये कॉकटेल के बॉक्स, इसकी भी मैंने सारी सफाई कर ली है क्योंकि इसमें कल नया नेस्टिंग मटेरियल डालूँगा। और
ये लव बर्ड के बॉक्स की भी मैंने सारी सफाई कर ली है, क्योंकि इनमें दोनों में कल नया नेस्टिंग मटेरियल डालूंगा। और ये लव बर्ड का जो बॉक्स मैंने बंद किया हुआ है इसको भी कल खोल दूंगा। और अब मैं इन चूज़ों के केज का दरवाज़ा खोल दूंगा ताकि ये बाहर निकल आएँ। अब ये बाहर निकलेंगे तो ये वाले चूज़ों को मैं इस वाले केज में शिफ्ट करूँगा और फिर इन सबको दाना डालूँगा, क्योंकि तकरीबन मुझे आधा घंटा लग गया इस सेटअप की सफाई करते हुए। और मैं भी बहुत ज़्यादा थक गया हूँ और ये चूज़े भी बहुत ज़्यादा, इनको भूख लगी होगी और प्यास भी लगी होगी। तो जल्दी से ये बाहर निकलें, फिर इन सब को दाना वगैरह डालता हूँ, पानी डालता हूँ और फिर आगे की अपडेट आपको देता हूँ। दोस्तों ये वाले चूज़े खुद बाहर नहीं आ रहे, क्योंकि इनको बाहर निकलने की आदत नहीं है, खुद बाहर निकलने की आदत नहीं है। तो अब मुझे इनको पकड़ के ही बाहर निकालना पड़ेगा ताकि मैं फटाफट ये वाले चूज़ों को इस वाले केज में शिफ्ट करूं और इन सब को दाना डालूं, क्योंकि ये तोते हैं या मुर्गियां या चूज़े सबको भूख भी लगी होगी और प्यास भी लगी होगी। तो बगैर टाइम ज़ाया किए इन सब चूज़ों को मैं बाहर निकालता हूँ और ये वाले चूज़ों को मैं इधर शिफ्ट करता हूँ और इन सब को फिर दाना डालता हूँ। तो दोस्तों इस वाले केज से सब चूज़ों को बाहर निकाल दिया और अब ये वाले चूज़ों को नीचे वाले केज में शिफ्ट करता हूँ और फटाफट फिर इनको दाना वगैरह डालता हूँ। 2 3 4 5 और ये 6। दोस्तों सब परिंदों का, तोतों का मतलब कि ये दाना रेडी हो चुका है। अब इनके केजेस में रखता हूँ और फिर जल्दी से चूज़ों को भी डालता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये एक ग्रीन पैरट नज़र आ रहा होगा जो कि इस वाले केज में ही था। तो मैंने इस वाले केज से ग्रीन पैरट को निकाल के यहाँ कॉकटेल के साथ ही रख दिया, क्योंकि ये वाला मेल और ये वाली फ़ीमेल ये पेयर है तो ये आपस में लड़ते थे। तो मैं अब इंशाल्लाह कल, आज तो नहीं, कल ये जो लव बर्ड का पेयर है ग्रीन लव बर्ड का, इसको भी इस वाले केज में शिफ्ट कर लूँगा जिसमें से चूज़े हमने इस वाले केज में शिफ्ट किए हैं। सब तोतों को दोस्तों दाना डाल दिया। अब फटाफट चूज़ों को भी डालूँगा और चूज़ों को मैं यही डालूँगा गंदम का दलिया और 14 नंबर फीड। 14 नंबर फीड की मकदार बहुत कम रखी हुई है मैंने, दलिया की मकदार ज़्यादा रखी हुई है जो कि इनकी सेहत के लिए बहुत अच्छा भी होता है। तो ये मैं अब डालूँगा चूज़ों को। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह सब परिंदों को, मुर्गियों को, चूज़ों को, तोतों को, सबको दाना डल चुका है। और ये जो तोतों का वेस्ट, जो दाने में से छिलका होता है, ये देखें आप, ये नीचे गिरा और ये भी चूज़े खा रहे हैं। तो अब फटाफट से इन सब को पानी डालता हूँ और पानी में मैं इनको यूज़ करवाऊँगा मल्टीविटामिन, जो कि ये मल्टीविटामिन है साइमोसिट्रेस। तो इसमें अगर किसी भी परिंदे में विटामिन की कमी हो या फिर वैसे परिंदा सुस्त हुआ हो या फिर किसी भी किस्म की कैल्शियम की कमी हो, तो ये जो साइमोसिट्रेस है ये उन सब को पूरा कर देता है। और ये मैं तकरीबन 1.5 से 2 साल से इस्तेमाल करा रहा हूँ अपने परिंदों को और इसका रिज़ल्ट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छा है। जैसे ही मैंने ये वाली ट्रे यहाँ पे रखी है तो ये 2 मुर्गी आके यहाँ पे बैठ गई हैं। मेरे ख्याल से इन्होंने अंडा देना है। ये फिर यहाँ पे आ रही है, जैसे ही मैंने देखा था साइड पे चली गई थी और फिर यहाँ पे आ रही है। तो मेरे ख्याल से इन्होंने अंडा देना है। दो यार अंडा, नहीं मैं तुम्हें छेड़ता। तो दोस्तों ये वाली कैन है जिसमें पानी है, तो इस पानी में मैं कितना सा ये मल्टीविटामिन डालूँगा, ये तकरीबन 4 से 5 लीटर पानी है और इसमें इतना सा मल्टीविटामिन बहुत है। तो मैं इसमें डालूँगा और इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगा
दोस्तों पानी अच्छी तरह से मिक्स हो गया और अब मैं इन सब के बर्तन में ये पानी डालूँगा। दोस्तों सब परिंदों के बर्तनों में पानी डाल लिया और पता नहीं आपको कैमरे में नज़र आ रहा है कि नहीं, ये विटामिन डालने से पानी का शेड येलोइश हो गया। ये हल्का हल्का येलो शेड है पानी का। तो अब फटाफट से मैं अपने परिंदों को पानी देता हूँ, उनके प्यास लगी होगी इन सब। शिट, ये वाली तोती बाहर आ गई है। तो सबसे पहले मैं दरवाज़ा बंद करूँगा, ये ना हो ये उड़ के बाहर निकल जाए। यार अब इसको पकड़ना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। ये देखें आप, यहाँ से जो पानी का बर्तन निकाला है इसने, इसी जो अपना ये खिड़की है इसको ऊपर करके, और ये तोती बाहर आ गई है। यार अब इसको इसकी मदद से मैं पकड़ूंगा फटाफट। ये मैंने पकड़ लिया और अब फटाफट से इसको अंदर करता हूँ। नहीं दोस्तों, एक हाथ से ये खुद जा रही है बंदर। चलो अल्हम्दुलिल्लाह चली गई। फटाफट मैं इसका पानी का बर्तन रखता हूँ ताकि ये फिर से बाहर ना आ जाए। और इतना शुक्र है कि दरवाज़ा फटाफट मैंने बंद कर दिया। अगर ये बाहर निकल जाती तो इसने फिर पकड़ा नहीं था जाल। तो दोस्तों सब परिंदों को, तोतों को, चूज़ों को पानी डाल चुके हैं। और अब ये वाली जो कैन है, ये वाली कैन इधर बाहर रखूँगा मुर्गियों और चूज़ों के लिए। तो वो मुझे लग रहा है कि मुर्गी ने अंडा दे दिया। नहीं, अभी बैठी हुई हैं, दोनों मुर्गियाँ बैठी हुई हैं। तो तकरीबन मुझे लग रहा है थोड़ी देर तक, 10-15 मिनट तक या जल्दी ये अंडा दे देंगी। तो अब मैं ये वाली कैन इधर नीचे रखता हूँ क्योंकि इनको भी ज़्यादा प्यास लगी हुई है। तो ये वाला मैंने इधर लगाया और ये इधर रख दिया। अब सब पानी पीने के लिए आ जाएंगे। ये देखें सबको कितनी ज़्यादा प्यास लगी हुई थी। सब चूज़े पानी पे टूट पड़े हैं क्योंकि तकरीबन 1 से 1.5 घंटा हो गया। पहले आके मैंने सेटअप की सफाई की तो सब चूज़ों को मैंने बंद कर दिया और इन सब का पानी भी निकाल लिया था क्योंकि वो जब मैं सफाई कर रहा था तो नीचे से मिट्टी उड़ के इनके बर्तनों में जा रही थी। तो वही वाला दोबारा पानी पीते तो इस तरह इनकी तबीयत भी ख़राब हो सकती थी। तो इसलिए मैंने पानी निकाल दिया था और अब इनको प्यास भी ज़्यादा लगी। ये आपको एग्जॉस्ट नज़र आ रहा होगा। ये एग्जॉस्ट भी मैंने कल या परसों तक इसको भी मैंने ना चला देना है। इसकी वायरिंग होने वाली है तो क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है और कुछ यहाँ पे स्मेल भी हो जाती है इन चूज़ों की। क्योंकि जिन लोगों ने चूज़े और मुर्गियाँ रखी होंगी उनको पता होगा कि इनकी स्मेल भी ज़्यादा हो जाती है। तो इनकी सफाई का ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। तो इस एग्जॉस्ट को मैं 1-2 दिन तक चला दूँगा और उसके बाद मैं इस कूलर को भी, थोड़ा सा मौसम चेंज होता है, थोड़ा सा मौसम गर्म होगा तो इस कूलर को भी चला दूँगा। तो मुझे लग रहा है कि ये मुर्गी बाहर आ चुकी है। मुझे लग रहा है कि इसने अंडा दे दिया। तो फटाफट से उस अंडे को भी कलेक्ट कर लेते हैं। तो हाँ, ये देख सकते हैं आप, एक और अंडा अल्हम्दुलिल्लाह आ चुका है जो कि अभी अभी मुर्गी ने दिया है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप, इस अंडे पे ना वाइट डॉट्स हैं। ये आपको कैमरे में नज़र आ रहे हैं, साफ़ नज़र आ रहे होंगे, ये देख सकते हैं आप। तो दोस्तों ये अंडे पे डॉट्स होना मुर्गी में कैल्शियम की कमी की निशानी होती है। तो ये जो मैंने ये वाला मल्टीविटामिन डाला ना, ये इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि इस कैल्शियम की कमी को पूरा कर देगा। और कल तक जब ये फिर कल या परसों अंडा देगी तो इस पे ये वाइट डॉट्स नहीं होंगे। तो दोस्तों आज हमने अपने सेटअप की सफाई की और अपने घर से जो 6 चूज़े थे जो कि 2 हफ्ते पहले इंक्यूबेटर से निकले थे, आज उनको भी अपने सेटअप पे ले आए। तो इंशाल्लाह कल हमारा काम ये होगा कि हम इस वाले बॉक्स में नेस्टिंग मटेरियल डालेंगे और इस वाले बॉक्स में नेस्टिंग मटेरियल डालेंगे, लव बर्ड के बॉक्स में, और उसके अलावा इस कॉकटेल के बॉक्स में भी हम नेस्टिंग मटेरियल डाल देंगे। और ये जो लव बर्ड, येलो लव बर्ड का बॉक्स है, इसका ये जो होल हमने बंद किया हुआ है इसको भी ओपन कर देंगे और यहाँ पे ये वाली स्टिक भी लगा देंगे। ठीक है, तो उम्मीद
उम्मीद करता हूँ कि ये अब जो ये वाले हमारे लव बर्ड हैं, ये आगे जो अंडे देते थे वो अनफर्टाइल होते थे, तो उम्मीद करता हूँ अब जो ये अंडे देंगे वो फर्टाइल भी होंगे और उसमें से बच्चे भी निकलेंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों हमारा जैसा कि आपको पता है कि नया चैनल है, ये हमारी तकरीबन दूसरी वीडियो होगी हमारे चैनल पे, तो दोस्तों आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो उम्मीद करता हूँ आप सपोर्ट करेंगे और इस तरह इंशाल्लाह नेक्स्ट भी अच्छे अच्छे टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे, आपको अपने डेली व्लॉग में अपने पेट्स की अपडेट दूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज़।